हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? सब अच्छे से होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप टॉकबैक के बैकग्राउंड साउंड को चेंज कैसे कर सकते हो। बहुत सारे नए नए आप बैकग्राउंड साउंड वहाँ से यूज कर सकते हो। तो एप्लीकेशन का नाम है सोनिक विजन। ये एप्लीकेशन आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप एंड्रॉइड टेक फॉर ब्लाइंड चैनल पर मिल जाएगी टेलीग्राम में, और अबाउट पेज से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाली है। और वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड आपके जो भी क्वेश्चन है वो कमेंट बॉक्स में आप जरूर पूछ लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, हम ओपन करते हैं सोनी विजन एप्लीकेशन को। ओपन करते हैं सोनी विजन को। हम कैंसिल कर देते हैं। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, ग्रांट परमिशन पर डबल टैप करना है, अलाउ कर देते हैं। तो इसको आपको एक्सेसिबिलिटी से सेटिंग से ऑन करना पड़ेगा। तो हम मोर डाउनलोड सर्विस में चलते हैं। तो ये ऑफ है, इसको ऑन करेंगे हम। अलाउ पे डबल टैप कर देते हैं। तो भी हम यहाँ से बैक करेंगे। तो फ्रेंड्स, देखिए मेरा बैकग्राउंड साउंड जो चेंज हो गया पहले से। तो हम पहले मोर ओपन नेविगेशन डॉट में देख लेते हैं क्या क्या ऑप्शन है। कुछ नहीं है, यहाँ से रेड कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, वही देख सकते हैं। मोर ऑप्शन में देखते हैं। सेटिंग में देखते हैं। तो ये साउंड थीम के बारे में बोल रहा है, देखते हैं यहाँ से। तो यहाँ से आप साउंड बैकग्राउंड साउंड की वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ से आप इसमें शायद 4 होती है बैकग्राउंड जो साउंड होती है। तो अभी सोनिक डिलाइट करके कोई है, तो आप वॉइस ओवर भी सेट कर सकते हो बैकग्राउंड साउंड टॉकबैक का। ये टॉकबैक वाला अपने पहले से ही हो गई आपके पास, मेरे पास भी है। और ये सैमसंग वॉइस असिस्टेंट का बैकग्राउंड साउंड है। तो मैं वॉइस ओवर अभी सिलेक्ट करूँगा। तो यहाँ से आप किसी और को एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
तो यहाँ से किसी भी एक को आप सिलेक्ट कर लीजिए, मैं इसको कर लेता हूँ। तो ये कह रहा है कि आपने साइन इन किया हुआ नहीं है, लेकिन फ्रेंड इसको बिना अपन साइन इन किए हुए भी यूज में कर सकते हैं, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। देख कर लेते। मैं आपको एक एक करके पूरी जो थीम है, साउंड थीम, वो दिखाता जाऊंगा। ये वॉइस ओवर है। टॉकबैक की तो आप जानते ही होंगे, सब टॉकबैक की सबके पास ही होती है। मैं अब बताऊंगा आपको सैमसंग वॉइस असिस्टेंट की। मैं थोड़ी वॉल्यूम बढ़ाता हूँ। तो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं न्यू, अगर साउंड थीम करना चाहते हो तो तो ये कह रहा है कि पहले नाम लिखना पड़ेगा आपको। तो हम यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। हम यहाँ पे लिखते हैं NVDA। Successfully created the theme NVDA. Keyboard hidden. Updated the themes list. You can select. Updated the themes list. You can select the new theme from the themes drop down. Okay button. Settings. New audio theme. Create a new audio. Export audio theme. Save your new audio. Choose an audio theme. Show audio themes. Heading. 4 audibility volume. 100%. Enable audibility. Enable the audibility feature. On. Switch. 213. तो ये वॉल्यूम है 100%। Audio themes. Choose an audio theme. Samsung. Choose an audio theme. Voiceover. Talkback. Free of. Checked. Set. NVIDIA 505. देखो मैंने एक जो क्रिएट, यहाँ पे एक जो थीम क्रिएट की थी वो भी यहाँ पे आ गई है। Checked. NVIDIA 505. NVDA। Checked. Set. Talkback. Free of 5. Voiceover. मैं वापस वॉइस ओवर सेट करूँगा। तो यहाँ से आप अलग अलग तरह की अपनी साउंड थीम क्रिएट कर सकते हैं। उनका नाम आप कुछ भी रख सकते हैं, NVDA है, वॉइस ओवर है, कुछ भी, OIDX है। यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप साइन इन करेंगे तो यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे, यहाँ से डिलीट कर पाएंगे। तो यहाँ आप अपने इवेंट के लिए भी थीम लगा सकते हैं। तो हम यहाँ से बेक करेंगे। ये साइन इन करने के लिए बोल रहा है, लेकिन हम नहीं करेंगे। तो इस एप्लीकेशन में और ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने आपको जो था वो सब बता दिया। आपको वीडियो कैसा लगता है ये बताइएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा प्लीज़। कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, और
आगे आप कौन से वीडियो की रिकमेंडेशन चाहते हैं, कौन से वीडियो की आप ये चाहते हैं मैं कौन से वीडियो पे आपके लिए वीडियो बनाऊं, कौन से एप्लीकेशन के लिए, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा प्लीज़ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको मिलूँगा किसी और वीडियो में। आप इस ऐप को ज़रूर यूज़ कीजिएगा एक बार तो कम से कम, और अगर आप के पास ये नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कीजिएगा। हम आपको ये एप्लीकेशन प्रोवाइड करवा देंगे। Select